अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं आपका दोस्त मुदम्मिल और आप देख रहे हैं मुदम्मिल बर्ड्स एंड एनिमल टीवी। भाई आज हम आए हैं सुफियान भाई की छत पे। अस्सलाम वालेकुम भाई। ये हमारे साथ सुफियान भाई बैठे हैं। इन्हीं के आगे अस्सलाम वालेकुम। हसन भाई हैं और इनके आगे नियान भाई है, सुफियान भाई के भाई छोटे। सुफियान भाई, देखने वालों को ये बताइए कि आपके वहाँ पे कितने कबूतर हैं और कौन कौन से कबूतर आपके ने रखे हैं। भाई 50-55 कबूतर हैं हमारे, लड़ने वाले हैं, मिक्स है सब। मतलब नफ्ते बिल गया है आपके जी वहाँ। भाई जी। तो किससे शौक हो रहा है अभी आपका? ये आगे हमारे फरहान भाई हैं, अच्छा। आसिफ भाई हैं और हसन भाई हैं और एक और भाई हैं, उनसे 4-5 टुकड़ियाँ उनसे लड़ ली हैं। अच्छा, तो देखने वालों को ये भी बताइए कि आपका शौक़ कब से किस उम्र से आप ये शौक़ कर रहे हैं? भाई 10 साल की उम्र से शौक कर रहा हूँ, आज मेरी उम्र हो गई है 18 साल। 18 साल। माशाल्लाह से बड़ा अच्छा शौक़ कर रहे हैं। ये हसन भाई भी आगे बैठे हैं। हसन भाई, आप ये बताइए कि आपका शौक़ कैसा है? हम तो इनकी छत पे आके करते हैं और कहीं नहीं। बस आपने कबूतर नहीं पाले हुए? नहीं। चले चले दोस्तों, हम आपको इनके कबूतर दिखाते हैं और लड़ाइयाँ भी दिखाएंगे आपको। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। चले आगे दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। भाई ये कबूतर खुल गए हैं सुफियान भाई के। अभी पहला आते ही ये सामने नसीम भाई हैं, उसी के नीचे फरहान भाई हैं, इनसे शौक होगा। और एक भाई ये है सामने चढ़े हुए छत पे, इनसे भी हमारा शौक होगा। अभी सामने बैठे हैं ये कबूतर, अभी उड़ रहे हैं हमारे। पहली हवा है अभी। सुफियान भाई ने चकाड़ना शुरू कर दिया। इनकी लड़ाइयाँ हुई हैं, कबूतर वहाँ फंसे हुए सारे। कबूतर आवाज़ ही नहीं सुन रहे इनके। सुफियान भाई के कबूतर ये नसीम भाई ने भी कबूतर उठा दिए। भवरा पटेज देखे। मैं वहीं लड़ जाएंगे यार।
से ही नहीं ला रहे। इनकी छत से भी होकर आ गया कबूतर, लेकिन छत से ही नहीं ला रहे। उठा दिया उठा दिया। दोबारा कबूतर उठाए। छत पे आ गया कबूतर लड़ रहा है। छोड़ छोड़ आने दाना देगा ना आप अगली बार पकेगा जाके। खोल दिया खोल रहा है। भाई बहुत ले रहे हैं। बोला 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 काय लगी चीले बहुत आ गई, बहुत ज़्यादा चीले आ गई। दोबारा से कबूतर जवान जी वाले से लगे से भी हो गई। नहीं हुई नहीं हुई। हाँ भाई घुमा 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 भाई के पूछो बड़े में वो भी नहीं मारेंगे तो बड़े बहन पाए वाला चढ़ा हुआ है जवान जी ले गया। हाँ देख यहाँ है फरान वाली से हो गई तो यार फाड़ दी थोड़ा टाइट करके बस बस रोक ले भाई लड़ा है। ये गलत काम हो गया। लाल बने कबूतर गए हुए तुम्हारे। आसिफ का उधर है ना आसिफ वाला है हल्दू में आ गई आएगी। ऊपर चल रहा चीला ये सब पर हो रहे हैं। ओ
से दोबारा कबूतर माशाल्लाह से कबूतर अच्छे चल रहा है। ये कुश्ती ले लिए है जरा सा बच गया। ये ले ली कुश्ती। रोक रोक, ये नया कबूतर है, इससे ये जवान जी वाले। बड़ी दे, बड़ी दे। मैं चीलों से वो उसकी तरह चीले हैं वो उधर नहीं कूदेगा, उधर उधर नहीं कूदेगा। चीले हैं वो नहीं आएगा उसका। उसका उधर नहीं जाएगा। अपने का उधर में रोक, जल्दी रोक। बड़ी देना, बड़ी दे उसको। आवाज लगा तू, आवाज लगा। बड़ी दे, बड़ी दे। जरा इंजीनियर भी है। ये लालबन भी है, लालबन भी है। खाल भी आवे, खाल खा रहा है भाई। ओ, खा रहा है। दोस्तों कबूतर बहुत सारे आए हैं। कबूतर सब निकल गए। माशाल्लाह से देखें कबूतर छत पे आके कबूतर लड़ रहा है लेकिन कोई उड़ा नहीं रहा है। कबूतर छत से होकर आ रहा है। देखे वो वहीं उड़ा रहे हैं, वहीं बिठा लेते फौरन। कबूतर बुला लिए इन्होंने। फिर से कबूतर उड़ा। ये देखिए बिल्कुल छत पे आ गया कबूतर लड़ रहा है। दाढ़ी देती घुसेड़ा घुसेड़ा। नाबीन है ये, नाबीन के घर का पट्टा है। आगे घाघरा शराजी बैठा है, ये न्यू एंट्री विजन में।
कौन सा भाग रहा? खाल चेक करें। अभी बल वाली निकली है, खोले ना कबूतर। ऐसा कि खोला हुआ है कबूतर नहीं उड़ा। ये दोस्तों नए कबूतर खुल लेंगे। गिरदान वाले आ गए। कितने हैं नए वाले? हैं 20 20 20 कबूतर नए आएंगे। क्या कर रहा है? हम डरे हुए हैं, मेरे को लग रहा है। वो इलावा जा रहा है। हाँ, कबूतर खाना खाएंगे गायब हो। नहीं यार। सोने का शौक है। पानी हटा पानी। अरे शुरू से ऐसी है, बैठती नहीं है। बैठे हैं थोड़े, बैठे हैं। क्या टकराएंगे? हाँ, बुलाया है मैंने। ऐसे बैठने में सब मुंह तो ये कबूतर उन्होंने ऊंचे कर दिए नए वाले। वो सामने बंदा है, उससे लड़ाएंगे। उसने भी नए कबूतर खोले हैं लेकिन वो लड़ा नहीं रहा है। ये हमारे हफ्ते भर के कबूतर खुले हुए हैं और उसके महीने 1.5 महीना होने वाला है उसके कबूतरों को। वो लड़ा नहीं रहा और ये हमारे हफ्ते भर के कबूतर खुले हुए लड़ लें। ये देखें दोस्तों, वहाँ मत चेक करें आप दोस्तों।
टीम ने कबूतर खड़े कर दिए, लड़ाने की नहीं है, 4 टीम है। वो 1 महीने से 2 महीने से कबूतर उड़ा रहा है और लड़ा नहीं रहा। 4 टीम ने कबूतर खड़े कर दिए। ये नए कबूतर भी देखें दोस्तों ऊपर हो गए।